लड़के जितने भी थे मेरे गांव में, जो बैठते थे दोपहर को आम की छाँव में, बड़ी रौनक हुआ करती थी जिनके घरों में, वो सब के सब चले गए शहर में। ऐसा नहीं है कि रहने को मकान नहीं था, बस यहाँ रोटी का इंतजाम नहीं था। हास परिहास का आम तौर पर उपवास रहता है, मेरा गाँव अब उदास रहता है। बाबूजी ठंड में सिकुड़े और पसीने में नहाए थे, तब जाकर 3 कमरे किसी तरह बनवाए थे। अब तीनों कमरे खाली हैं, मैदान बेजान है, छतें अकेली हैं, गलियां वीरान हैं। माँ का शरीर भी अब घुटने पर भारी है, पिता को हार्ट और डायबिटीज की बीमारी है। अपने ही घर में माँ बाप का वनवास रहता है, मेरा गांव अब उदास रहता है। छत से बतियाते पंखे, दीवारें और जाले हैं, कुछ मकानों पर तो कई वर्षों से ताले हैं। बेटियों को ब्याह दिया गया, ससुराल चली गई। दिवाली की छुरछुरी, होली का गुलाल चली गई। मोहल्ले में जाओ जरा झांको कपाट पर, बैठे मिलेंगे अकेले बाबूजी, किसी कुर्सी किसी खाट पर। सावन के झूले उतर गए, भादो भी निराश रहता है, मेरा गांव अब उदास रहता है। कबड्डी, वॉलीबॉल, अंताक्षरी सब वक्त की तह में दब गए। हमारे गांव के लड़के कमाने अहमदाबाद जब गए। अब रामलीला, दुर्गा पूजा की वो बात नहीं रही। गर्मियों में छतों पर हलचल की रात नहीं रही। दलान में बैठे बुजुर्ग भी स्वर्ग सिधार गए। जो जीत गए थे मुश्किलों से, वो बीमारियों से हार गए। ये अंधी दौड़ तरक्की की गांव सूना कर गई, खालीपन का घाव अब तो 2 गुना कर गई। जाने वाले चले गए, कहाँ कोई अनायास रहता है, मेरा गांव अब उदास रहता है, मेरा गांव अब उदास रहता है।